हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर सरनजीत कौर फ्रॉम सरन्स होम्योपैथिक हीलिंग। आज मैं एक्यूप्रेशर पॉइंट्स लेके आई हूँ आपके लिए, बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि आजकल फिर से कोल्ड के केसेस बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। कोल्ड मतलब रनी या स्टफ़ी नोज़। इस वेदर में क्यों होता है? समर्स में कोल्ड क्यों हो रहा है? क्योंकि एकदम से हमें गर्मी लगी, हम आए बाहर से, एसी के रूम में चले गए, ठंडा ठंडा पानी पी लिया बर्फ़ डाल के, या फ्रिज से निकाला पानी पी लिया, या बाहर भी हैं कोल्ड ड्रिंक्स पी लिए, ठीक है। वेदर चेंजेस होते हैं, एकदम से शिफ्ट हुआ तो हमारी इससे क्या होता है, हमारी इम्यूनिटी वीक होती है। तो मेडिसिन के बिना हम लोग आज एक्यूप्रेशर पॉइंट से देखेंगे कि किस तरह से हम अपना कोल्ड को कवर कर सकते हैं, ठीक कर सकते हैं। इससे हमारी इम्यूनिटी कभी भी ख़राब नहीं होगी। सबसे पहला, बिटवीन योर इंडेक्स फिंगर एंड थंब, ये जो पॉइंट है ये हमारी पूरी बॉडी को एनर्जी देता है। ये हमारा ये पॉइंट को एक्यूप्रेशर करना है, छोड़ना है। फिर उसके बाद थंब की साइड में दिस प्लेस, एक उंगली छोड़कर नेक्स्ट जो पॉइंट आएगा वहाँ पे इसको एक्यूप्रेशर दे छोड़े दोनों हाथों में, एक्यूप्रेशर दें छोड़े, एक्यूप्रेशर दें छोड़े। सारे पॉइंट्स 1 to 2 मिनट्स एक बारी दिन में करना ही करना है। फिर उसके बाद यहाँ पे जहाँ पे आपके नेज़ल ये बोन्स जो हैं ख़त्म, आपको पता लगेगा ये हड्डी जो सी ख़त्म हो रही है। उसके बाद ये जो पॉइंट आया है, इस पॉइंट पे एक्यूप्रेशर दें, सर्कल्स में छोड़े, एक्यूप्रेशर दें छोड़े। फिर यहाँ पे सेंटर ऑफ द आईब्रो, दोनों आईब्रोज़ के यहाँ पे सेंटर में प्रेशर दें छोड़े, प्रेशर दें छोड़े। आइज़ के पूरा ऐसे करके प्रेशर देना है, पूरा ऐसे लेके जाएं, मसाज दे दें, या एक एक पॉइंट को इस तरह से प्रेशर दें। और साइड्स ऑफ द टेम्पल्स, यहाँ पे एक्यूप्रेशर दे छोड़े, एक्यूप्रेशर दे छोड़े। टॉप ऑफ द हेड, जिसको हम तालू भी कहते हैं, छोटे बच्चों का सॉफ्ट जो पार्ट होता है हमारे लिए, वो वाला तालू, इसके ऊपर भी एक्यूप्रेशर दे विद योर इंडेक्स फिंगर एंड छोड़े, इंडेक्स फिंगर से दे एंड छोड़े। ये सारे पॉइंट्स दबाने से क्या होगा, हमारी जो इम्यूनिटी है वो स्ट्रांग होगी। हमारे अगर नेज़ल कंजेशन है या रनी नोज़ है, कुछ भी है, चाहे नाक रुका हुआ है, जाम है, या रनी नोज़ है यानी बह रहा है, वो सारा ठीक होगा। हमारी हेडेक ठीक होगी। और अगर हमारे को साइनसिस की भी प्रॉब्लम है तो साइनसिस भी ठीक होगी। हमारी लंग्स जो सी है वो स्ट्रेंथन होगी। तो ये सब पॉइंट से हमारे को ये आराम मिलेगा। तो गर्मियों में ये जो हमें सर्दी हो रही है यानी कोल्ड हो रहा है, नॉर्मली लोग इसको सर्दी के नाम से जानते हैं कि हमें सर्दी हो गई है। तो इसको, छींकों को, सोर थ्रोट को आराम देने के लिए दवाइयों से अलग हम लोग ये एक्यूप्रेशर पॉइंट्स अगर करते हैं, ठीक है, तो इससे बहुत ही जल्दी आराम आता है। और भी पॉइंट्स जानने के लिए मेरे चैनल से जुड़े